चलो फॉरवर्ड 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 फॉरवर्ड, आगे से पीछे, आगे से पीछे। हाँ ये तीसरा है, देखो आगे। एक बार सभी लोग कैमरे की तरफ इधर, गंगे मैया की, इसे पाँव फ्री कर दो। चलो फॉरवर्ड, फास्ट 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 पैडल, फास्ट पैडल, फास्ट, खींच के लो, खींच के। एंड स्टॉप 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 स्टॉप। एंड बैक पैडल, बैक पैडल, बैक पैडल, बैक पैडल, बैक पैडल, ऑल बैक पैडल, बैक टू फ्रंट, पीछे से आगे, ऑल बैक, पीछे से आगे, पीछे से आगे। दोस्तों इधर देखो जरा, दोस्तों देखो, स्टॉप स्टॉप। एक बार सभी लोग कैमरे की तरफ देखेंगे इधर। तो दोस्तों हमारा जो रैपिड था 3 ब्रेन माउस, ये ओवर हो चुका है। एक बार मेरे को बताइए कैसा था रैपिड? मजा आया? मजा। लाउड बोलेंगे गंगे मैया की, हिप हिप हर हर बोले शंकर भगवान की। चलो एक काम करो, राइट वाले बैक पैडल मारेंगे दबा के, लेफ्ट वाले फॉरवर्ड। आप राइट वाले बैक पैडल, एक व्यू कैप्चर करेंगे पूरा। चलो हाँ, और मेरी तरफ देखो इधर। मेरा नहीं हो रहा। अरे भाई तुम तो यहाँ फोकस करो भाई। मैं इधर भाई, स्टॉप स्टॉप स्टॉप, मेरे को मार दिया लो। इधर इधर स्टॉप स्टॉप।